बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। पाकिस्तान की एयरलाइन कंपनी एयरसेल में केबिन क्रू की वैकेंसीज़ के हवाले से इश्तिहार जारी हुआ है। केबिन क्रू की इन वैकेंसीज़ के लिए सिर्फ ख़वातीन उम्मीदवार ही अप्लाई कर सकती हैं। केबिन क्रू की इन वैकेंसीज़ के लिए जो ख़वातीन उम्मीदवार हैं, किस तरह अप्लाई कर सकती हैं, वो समूरी तफ़सील मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। केबिन क्रू की क्या-क्या ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, कितनी सैलरी होती है, वो सारी तफ़सील मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो एयरसेल की जानिब से केबिन क्रू की वैकेंसीज़ के लिए इश्तिहार जारी हो चुका है और इन वैकेंसीज़ के लिए जो है सिर्फ ख़वातीन उम्मीदवार ही अप्लाई कर सकती हैं। अप्लाई करने का जो तरीक़ेकार है कि केबिन क्रू की इन वैकेंसीज़ के लिए एयरसेल में वॉक इन इंटरव्यूज़ लिए जाएँगे, जो कि 29 जनवरी 2025 बरोज़ वेडनेसडे को सुबह 11 से शाम 5 बजे तक ये वॉक इन इंटरव्यूज़ जारी रहेंगे। 29 जनवरी 2025 को कराची में केबिन क्रू की इन वैकेंसीज़ के लिए आप जो है इंटरव्यू दे सकते हैं, जो कि एयरसेल की जानिब से है और फ़ीमेल उम्मीदवार ही इनके लिए एलिजिबल है। और केबिन क्रू की इन वैकेंसीज़ के लिए जो एलिजिबिलिटी है, जो काबिलियत है, जो तालीम होनी चाहिए, वो इंटरमीडिएट तक तालीम होना ज़रूरी है, ए लेवल। और जेंडर फ़ीमेल और जो एज लिमिट है वो 18 से 25 साल तक है और हाइट मिनिमम जो है 5 फीट 2 इंच है। मैरिटल स्टेटस जो है गैर शादीशुदा होना ज़रूरी है और क्वालिटीज़ जो होनी चाहिए, एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स होना ज़रूरी है। इंग्लिश और उर्दू जो ज़ुबानें हैं वो आना ज़रूरी है और इंटरनल स्किल जो है वेल ग्रूम्ड पर्सनैलिटी होनी चाहिए। और केबिन क्रू की इन वैकेंसीज़ के लिए एयरसेल में अगर आप वॉक इन इंटरव्यूज़ देना चाहते हैं तो उसके लिए जो है 29 जनवरी 2025 इसकी वॉक इन इंटरव्यूज़ की डेट है, जो कि रमादा प्लाज़ा एयरपोर्ट होटल, स्टार एवेन्यू टर्मिनल नंबर 1, जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पे लिए जाएँगे। रमादा प्लाज़ा एयरपोर्ट होटल है, जो कि आप गूगल मैप पर भी सर्च कर सकते हैं। स्टार एवेन्यू टर्मिनल नंबर 1, जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये एड्रेस है। यहाँ पर जो है आप 29 जनवरी 2025 को केबिन क्रू के लिए इंटरव्यू दे सकते हैं और इंटरव्यू पे जाते वक्त जो है आप अपने साथ आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी फ़ोटोकॉपीज़ और जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपने साथ ज़रूर लेकर जाएं। और केबिन क्रू की जो ज़िम्मेदारी होती है वो ये होती है कि जहाज़ में जो भी पैसेंजर आते हैं उनके आरामदा सफ़र के लिए उसके जो ज़रूरी हिदायत होती हैं वो बताने के लिए केबिन क्रू की ज़िम्मेदारी होती है। या उसके अलावा जब कोई पैसेंजर जहाज़ में एंटर होता है तो उसको वेलकम किया जाता है, तो वो भी केबिन क्रू की ज़िम्मेदारी होती है। और इसके अलावा कुछ ड्यूटी फ्री चीज़ें होती हैं जो सेल करनी होती हैं, वो भी केबिन क्रू की ज़िम्मेदारी होती है। तो इस तरह की कुछ और ज़िम्मेदारियाँ होती हैं और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं जो कि केबिन क्रू की होती हैं, जो कि उसको एयरलाइन कंपनीज़ की जानिब से बताई जाती हैं और प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाती है। और सैलरी के हवाले से बताता चलूँ कि केबिन क्रू की जो सैलरी होती है वो 60,000 से अबव होती है। 70,000 भी हो सकती है पाकिस्तानी रुपीज़ में, 80,000 भी हो सकती है। जिस तरह इसके और अलाउंसेस होते हैं, कम से कम जो है आप यूँ समझ लें कि 60-70 हज़ार से ज़्यादा ही इसकी सैलरी होती है। तो केबिन क्रू की ये वैकेंसीज़ है एयरसेल की जानिब से, जो कि वॉक इन इंटरव्यूज़ होंगे। वॉक इन इंटरव्यूज़ 29 जनवरी 2025 को बरोज़ बुध सुबह 11 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेंगे। रमादा प्लाज़ा एयरपोर्ट होटल कराची में ये इंटरव्यूज़ होंगे, जिसके लिए ख़वातीन उम्मीदवार ही वॉक इन इंटरव्यूज़ में शरीक हो सकती हैं। इंटरव्यू में शरीक होने के लिए अपने साथ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और उनकी फ़ोटोकॉपीज़ साथ ज़रूर लेकर आएँ। तो इस किस्म के नौकरियों के हवाले से मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल आइडियल जॉब्स पीके को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।